सो हेलो गाइस, कैसे हो। सो गाइस आज करने वाले हैं हम कुछ इस तरह का फोटो एडिटिंग। सो गाइस इसमें जो हम बैकग्राउंड और पीएनजी यूज़ करने वाले हैं उन सब की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहाँ जाकर डाउनलोड कर लेना। सो गाइस इसमें हम एक प्रीसेट का यूज़ करने वाले हैं, उसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहाँ जाकर डाउनलोड कर लेना। सो गाइस आपने अभी तक मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो इंस्टाग्राम पे ज़रूर फॉलो कर लेना, मैं वहाँ पर रोज़ नई नई पोस्ट डालता रहता हूँ। सो गाइस वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को कर देना लाइक। सो गाइस सबसे पहले आपको पिक्सआर्ट एप्लीकेशन में अपना जो बैकग्राउंड है उसको ओपन कर लेना है। तो चलिए गाइस वीडियो को करते हैं स्टार्ट।